ताकि हम जो भी कार्य करने जा रहे हैं वह कार्य अच्छा ढंग से अच्छा रीति से हम संपूर्ण करने में सफलता प्राप्त करेंगे। हम लोग यही निवेदन को प्रभु के चरण में रखते हुए आए हम एक साथ प्रभु का सिखाए हुए प्रार्थना को दोहराएंगे। हे हमारे पिता,
प्रणाम मरिया, कृपा अपरण प्रभु त्रय साथ है दुनिया तो स्त्रियों में और दुनिया तेरे गर्भ का फल यीशु। हे शांत मरिया परमेश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए आप और हमारे मरने के समय आमीन। पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा की महिमा हो, जैसे अधि में थी अभय और अनंकल तक सदा रहेगी आमीन। पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा की महिमा हो, जैसे अधि में थी अभय और अनंकल तक सदा रहेगी आमीन। पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा की महिमा हो, जैसे प्रभु अपनों के साथ हो। सर्वशक्तिमान ईश्वर पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा का आशीर्वाद आप लोगों पर उतरे और सदा बना रहे। जय यीशु और धन्यवाद। Thank you.
নিজৰ নিজৰ সুবিধা অনুযায়ী নিজৰ নিজৰ স্থানত বহিবলৈ অনুৰোধ জনোৱা হৈছে। ইতিমধ্যে অনুষ্ঠানত উপস্থিত ডিব্ৰুগড় গ্ৰামপ্ৰান্তৰ সন্মানীয় মাননীয় আলবাৰ্ট হেমব্ৰম কলিতৰ বিশপ ডাঙৰীয়া তথা ভাইচ প্ৰভিঞ্চিয়েল ফাদাৰ নাজাৰিয়াছ লাগ্ৰা এছ ডি বি মহোদয়, ডিব্ৰুগড় গ্ৰামপ্ৰান্তৰ চাঞ্চেলৰ ফাদাৰ লুইছ খান মহোদয়, উপস্থিত পুরোহিত বৃন্দ আর ধর্মী পত্নী সকল, সমূহ খ্রিস্টীয় বিশ্বাসী আর উপস্থিত রাইজর অনুষ্ঠানের আরম্ভণিতে নববর্ষের শুভেচ্ছা তথা জয় যিশু জ্ঞাপন করছো। আমার বাবে অত্যন্ত সৌভাগ্য ও গৌরবর কথা যে আমার এই বিকাশিত পারিশর পড়া ইতিমধ্যে আজি আমি আমার এই পারিশর পঞ্চমজন পুরোহিত অভিষেকর বাবে সকল সমবেত হয়েছো আর আপনার সকলকে আজি বিকাশিত পারিশর তরফর পড়া মই এই অনুষ্ঠান লৈ স্বাগতম জানাইছো, জয় যিশু। এতিয়া মই ফাদার লুইস থান দেবক আজির সমূহ অনুষ্ঠানের কার্যসূচী ব্যাখ্যা করে অনুষ্ঠানটি আগুয়াই নিবলৈ অনুরোধ জানালো। ধন্যবাদ। हमारे प्रभु यीशु क्राइस्ट की कृपा, ईश्वर का प्रेम तथा पवित्र आत्मा का सहचर्य आप सबको प्राप्त हो। माननीय फादर लुइस खान, हमारे डिब्रुगढ़ धर्म प्रांत चांसलर, सम्मानीय फादर सिप्रियन लाप्रा, আমার বিকাশিকা দলিয়াজান পারিষদ মুখিয়া পুরোহিত, সম্মানীয় ফাদার নাজারিয়াস লাগ্রাম ভাইস প্রভিন্সিয়াল ডিমাপুর প্রভিন্স, ইয়াত উপস্থিত পুরোহিত আর সিস্টার বৃন্দ, আমার ডিকানর ডিকান মাইকেল লুগনর পরিয়াল বর্গ, আমার বিকাশিকা পারিষদ পুরোহিত অভিষেক উদযাপন সমিতি সদস্য সকল, আমন্ত্রিত অতিথিগণ, আমার এই পারিষদ বিষয় বর্গীয় সকল, প্রচারক সকল আর মরমর মোর খ্রিস্ট প্রেমী রাইজ, জয় যিশু। আজি মই দেখা পাইছো আমার বিকাশিকা পারিশ আনন্দ প্রফুল্লিত হয়ে উঠিছে, কারণ আজি এই পারিশর পর ডিকেন মাইকেল লুগুন পুরোহিত হবলৈ আগবাঢ়ি আহিছে। এই পারিশর পঞ্চম পুরোহিত হব। আজি এই আনন্দর দিন, এই পবিত্র আর সুন্দর দিন মই মনোনীত হয় তেখেতর
पितृ मातृ स्वर्ग पितृ मातृ मय विघ धन्यवाद ज्ञापन करिसु मय विश्व गुरु तेखेत सकले আজি এই পবিত্র অনুষ্ঠানত স্বর্গৰ পৰা স্বর্গদূত আৰু সন্ত সাধুসকলৰ লগত এই খ্ৰীষ্ট জগত ভাগ ল'ব যেন মই পৰিয়ালবৰ্গ বিশেষকৈ যিকেইজনৰ খুৰাৰ উপৰি বিশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিব বিচাৰিছো তেখেতসকলে পালক পিতৃ মাতৃ হৈ যিকেইজনক দেখভাল কৰিছে পিতৃ মাতৃ স্থান জাগাত সিহঁতি আজি চিৰ হৈছে তেখেতকো বহুত বহুত ধন্যবাদ আমি সকলোৱে জানো মনলীৰ কাৰণে পুৰোহিতৰ বহুত দৰকাৰ মনলীত পুৰোহিতৰ স্থান মহত্বপূৰ্ণ আছে আৰু সেইকাৰণে আমি পুৰোহিতসকলক আদৰ সন্মান দেখাওঁ আৰু আজি এই বৰ্তমান সময় এই আধুনিক যুগত আমাক আৰু বেছিকৈ পুৰোহিতৰ দৰকাৰ আছে আজি যেতিয়া আমাৰ মাজৰ পৰা আমাৰ ভাই আমাৰ পুত্ৰ মাইকেল লুগুনে নিজকে মনলীৰ কামৰ কাৰণে অৰ্পণ কৰিছে আমাৰ কাৰণে এটা ডাঙৰ উদাহৰণ দি আগবাঢ়ি শক্তিমান ঈশ্বৰ হম লোকক দয়া কৰে আৰু আমাৰ পাপ ক্ষমা কৰ হমকো আনন্দ জীৱন প্ৰদান কৰে আমিন
अपने उद्देश्य पूरे करने के लिए कुछ लोगों को चुनता है। यह सामुएल के बुलाए जाने का प्रसंग है। ऐसे लोगों को ईश्वर की वाणी पर ध्यान देना और अपने भाइयों की सेवा करनी चाहिए। सामुएल का पहला ग्रंथ। हे प्रभु, बोल तेरा सेवक सुन रहा है। सामुएल प्रभु के मंदिर में, जहां ईश्वर के मंदिर প্রথম পত্র অধ্যায় ছয় পদসংখ্যক তেরো পৰা বিশ লৈকে। পেটৰ কাৰণে আহাৰৰ কাৰণেও পেট, কিন্তু ঈশ্বৰে দুয়োকো নাইকিয়া কৰিব। তথাপি শৰীৰ বেয়া বিচাৰৰ কাৰণে নহয়, প্ৰভুৰ কাৰণেহে, আৰু প্ৰভু শৰীৰৰ কাৰণেহে। আৰু ঈশ্বৰে নিজৰ শক্তিৰে প্ৰভুকো তুলিলে আৰু আমাকো তুলিব। ইয়োহানকে অনুসাৰ পবিত্ৰ সুসমাচাৰ। योहन अपने दो शिष्यों के साथ था। उसने यीशु को गुजरते देखा और कहा, देखो ईश्वर का मेमना। दोनों शिष्य उसकी यह बात सुनकर यीशु के पीछे हो लिए। यीशु ने मुड़कर उन्हें अपने पीछे आते देखा और कहा, क्या चाहते हो? उन्होंने उत्तर दिया, रबी अर्थात गुरुवर, आप कहां रहते हैं? यीशु ने उनसे कहा, आओ और देखो। उन्होंने जाकर देखा कि वे कहां रहते हैं, और उस दिन वे उनके साथ रहे। उस समय शाम के लगभग 4 बजे थे। जो योहन की बात सुनकर यीशु के पीछे हो लिए थे, उन दोनों में से एक सिमोन पेत्रुस का भाई अंद्रियास था। उसने प्रथम अपने भाई सिमोन से मिलकर कहा, हमें मसीह अर्थात ख्रीस्त मिल गए हैं, और वह उसे यीशु के पास ले गया। यीशु ने उसे देखकर कहा, तुम सिमोन योहन के पुत्र हो, तुम केफास अर्थात पेत्रुस कहलाओगे। यह प्रभु का सुसमाचार है। अभिषेक के उम्मीदवार आगे बढ़े। प्रस्तुत हूँ मैतिया गायक दलक गीतेरे प्रार्थिक एक मंचर ऊर आर पालक पितृ मातृ
मिस्टर मार्टिन लुगुन और हेलेना लुगुन आनी बिशप हाथ खुदाब आम सकुए विशेष कार्य भसी विशेष प्रोग्राम सी प्रार्थना कर डिमापुर प्रोविंस वाइस प्रोविंशियल फादर नजरियस लकरा सम्मानीय बिशपक अनुरोध करिबो तेखेतर प्रार्थी पुरोहित अभिषेक प्रदान करिबोलै महामानी और पिता पवित्र माता कलिसिया आपसे निवेदन करती है कि आप हमारे भाई माइकल लुगुन को पुरोहित अभिषेक प्रदान करें। क्या आप जानते हैं कि ये योग्य है? क्रिस्तीय जनता से पूछताछ करके और अधिकारी व्यक्तियों की सम्मति सुनकर मैं घोषित करता हूं कि ये योग्य पाए गए हैं। प्रभु ईश्वर और अपने मुक्तिदाता यीशु क्रिस्त के नाम पर मैं अपने इस भाई माइकल लुगुन को पुरोहिताय के लिए चुनता हूँ। हम सबको एक साथ बोले ईश्वर को धन्यवाद और जोरदार तालियां से हम बिशप को धन्यवाद दें क्योंकि बिशप ने माइकल लुगुन को पुरोहिताय अभिषेक देने के लिए सहमति हुए हैं। अभी हमारे बिशप स्वामी अपना उपदेश आगे बढ़ाएंगे। क्रिस्त में प्यारे भाइयों और बहनों,
आज हम वर्ष के दूसरे सप्ताह में प्रवेश कर चुके हैं। आज का सप्त समारोह का मुख्य विषय है बुलाहट, ईश्वर की बुलाहट। सुसमाचार में हम लोग सुने जोहान बपतिस्ता जैसा ही यीशु को आने देखा तो उसने कहा उनको शिष्यों को, या वही है जिसके विषय में मैंने कहा था, जो मेरे बाद आने वाला है वह मुझसे बड़ा है। इन शब्दों को सुनकर योहन बपतिस्ता का दो शिष्य योहन और अंद्रियास यीशु के पीछे होने के लिए निश्चय किया, और यीशु जब मुड़कर देखे तो दो शिष्य उनके पीछे पीछे आ रहा है, तो उनसे पूछा, तुम क्या चाहते हो? तो वे शिष्य ने जवाब दिया, रब्बी आप कहां रहते हो? यीशु ने उनको बोला, आओ आओ देखो। यीशु का इन वचनों को सुनकर उनके लिए एक निमंत्रण था, और इस निमंत्रण को दोनों शिष्य ने स्वीकार किया और यीशु को अपना गुरु माना। यीशु के साथ रहने के लिए वे लोग अपने को समर्पण किया। उस दिन वे लोग यीशु के साथ थे। वचन हमें नहीं बताते हैं वे लोग क्या बातचीत किया, लेकिन हमारे लिए एक बात स्पष्ट हो जाता है कि दोनों शिष्य यीशु को देखकर इतना आकर्षित हुआ कि वे अपना पूरे जीवन यीशु के लिए समर्पित किया। आज का पहला पाठ में हम लोग सुने शमूएल का बुलाहट। शमूएल को एक नबी का बुलाहट, एक नेता का बुलाहट मिला। जब शमूएल युवा अवस्था में था उसी समय उसको इस बुलाहट मिला, और उस समय शमूएल एली के साथ मंदिर में प्रभु को सेवा करने के लिए रहा करता था। मंदिर में जहां प्रभु का मंजूसा रखा हुआ था वही स्थान में वे लोग रहा करते थे प्रभु को सेवा करने के लिए। और जब ईश्वर का बुलाहार उनको मिलता है, शमूएल का पता नहीं चलता है कि यह ईश्वर उनको बुला रहा है। वे नहीं समझ रहा था कि ईश्वर ने उनको बुला रहा था, लेकिन जब एली ने उनको समझाया कि आपको ईश्वर ही बुला रहा है, तो शमूएल ने सही जवाब दिया, प्रभु बोल, तेरा सेवक सुन रहा है। और हम लोग जानते हैं कि बाद में शमूएल जरूर एक नबी, एक नेता बना, इसराइल जनता को और इसराइल नेताओं तक ईश्वर का वाणी को पहुंचाया। इसमें प्यारे भाई और बहनों, जिस प्रकार शमूएल योहन और अंद्रियास को बुलाहट मिला, प्रभु
के साथ रहने के लिए, प्रभु का नबी बनने के लिए। उसी प्रकार प्रत्येक ख्रिस्तिया को ईश्वर ने अनेक अनेक बुलाहट दिया है। किसी किसी को धर्म सेवा के लिए, अपने ही भाई बहनों की सेवा के लिए बुलाया जाता है, और हम लोग कहते हैं उसको पुरोहिता ही बुलाहट। और किसी किसी को धर्म संगी का बुलाहट मिलता है। लड़का लड़कियों को धर्म संगी जीवन के लिए, सामाजिक जीवन के लिए बुलाए जाते हैं। और किसी किसी को विवाहित जीवन जीने के लिए बुलाया जाता है। विवाहित जीवन में, बुलाहट में हम देखते हैं दंपतियों एक दूसरे के प्रति ईमानदार के साथ रहने के लिए उनको बुलाए जाते हैं। जहां माता पिता एक आदेश परिवार बनाने के लिए बुलाए जाते हैं। माता पिता अपने बच्चों को अच्छा नमूना देने के लिए बुलाए जाते हैं। उसी प्रकार बच्चों को भी आज्ञाकारी बनने के लिए बुलाए जाते हैं। तो इस प्रकार कलीसिया में सबों को बुलाहट दिया जाता है। जब हम सही बुलाहट में रहते हैं, सही ट्रैक में रहते हैं बिताने के लिए। आज इस पवित्र समारोह में हम लोग पुरोहिताय बुलाहट संस्कार देने जा रहे हैं। कुछ समय बाद माइकल लुगुन को पुरोहिताय बुलाहट का संस्कार दिया जाएगा। पुरोहित, जैसे मैं शुरू में कहा, कलीसिया के लिए बहुत जरूरत है, बहुत महत्वपूर्ण है। सिर्फ कलीसिया के लिए महत्वपूर्ण नहीं है, पूरे दुनिया के लिए पुरोहित महत्वपूर्ण है। क्योंकि पुरोहित एक प्रतीक होता है कि ईश्वर इस दुनिया में है, कि ईश्वर हमारे साथ है। पुरोहित एक प्रतीक है, पुरोहित के द्वारा हमें मालूम होता है कि ईश्वर ने अपना मुक्ति का कार्य अभी तक जारी रखा है, और इसलिए हम लोग सबको पुरोहित की ओर देखते हैं। पुरोहित के ऊपर में सब कुछ हम लोग निर्भर करते हैं। संत जोहान पॉलस द्वितीय हम सबों को बताते हैं, कहते हैं कि हम लोग सब कोई पुरोहित के पास जाते हैं, देखते हैं या निर्वाह करते हैं, क्योंकि पुरोहित के जीवन में, पुरोहित के कार्य में हम सकोलियल जीवन न होए, किंतु ये एक ईश्वर मनोनीत करा जीवन है। पुरोहित जीवन सफल हबले न होए, किंतु ईश्वर बाणी और कर्म द्वारा ईश्वर और तेर प्रजार प्रति प्रार्थी। उपजाचक माइकल लुगुन चारिटा कोई प्रश्न सुधि विशेष मंतव्य लब जे एजन त्यागमय जीवन आगे जाबलै सजु आसेने, अविवाहित जीवन जीवलै मान्ति आसेने, आरु निजर अधिकारी हकलर आज्ञा पालन करि এই পুরোহিত জীবন কটাবলৈ তেওঁ তৈয়াৰ আছেনে? পুরোহিতকৰণৰ প্ৰাৰ্থীয়ে ঈশ্বৰৰ ওচৰত সম্পূৰ্ণ বিশ্বাস আৰু ভৰসা ৰাখি সেই চাৰিটা প্ৰশ্নৰ কেইটাৰ উত্তৰ দিব, হয় ই মোৰ সংকল্প হয়,
आहक प्रिय खीष्ट भक्त सकल এই বিশেষ কার্যক্রমত আমি ভক্তিভাবে ভাগ লো আর আমার প্রার্থী মাইকেল লুগুনের বাবে ঈশ্বরের ওচর ভক্তিভাবে প্রার্থনা অর্পণ করো। প্যারে পুত্র মাইকেল লুগুন, পুরোহিত অভিষেককে পহলে আপকো কার্যভার স্বীকার করতে সংকল্প जनता के सामने प्रकट करना पड़ेगा। क्या आप धर्माध्याचकों के विशेष सहयोगी बनकर पवित्र आत्मा की सहायता से ईश्वर की प्रजा के चरवाहे के रूप में पुरोहिताय के कर्तव्य का निरंतर पालन करना चाहते हैं? यह मेरा संकल्प है। क्या आप सुसमाचार की व्याख्या तथा कैथोलिक विश्वास की प्रतिपादन के द्वारा शिक्षा की धर्म सेवा का कर्तव्य योग्य रीति से पूरा करना चाहते हैं? यह मेरा संकल्प है। क्या आप ईश्वर की स्तुति और ख्रिस्तीय जनता के पवित्रीकरण के उद्देश्य से कलीसिया की परम के अनुसार भक्ति और निष्ठा के साथ क्रिस्ट के रहस्यों का खासकर प्रदर्शन तथा मेल मिलाप संस्कार का अनुष्ठान करना चाहते हैं? यह मेरा संकल्प है। क्या आप प्रार्थना का आदेश निरंतर पूरा करके मेरे साथ अपने रिवार्ड के लिए निवेदन करने का संकल्प करते हैं? यह मेरा संकल्प है। सर्वोच्च पुरोहित कृष्ण ने हमारे लिए अपने को निर्दोष बलि के रूप में पिता ईश्वर को अर्पित किया था। क्या आप अंतरंग रूप से कृष्ण से संयुक्त होना और उनके साथ अपने को मनुष्यों की मुक्ति के लिए ईश्वर को अर्पित करना चाहते हैं? यह मेरा संकल्प है। ईश्वर इसमें मेरी सहायता करें। इतिया बिशप है ए प्रार्थिक प्रतिज्ञा करा सहाय करिबा जते तेव आजिर पुरा एक आज्ञाकारी प्रोहित होई अगुवाई जाबो तेव निजर अधिकारर তত্ত্বাবধানত যিখিনি কর্তব্যতা দিয়া হব এই সকলখিনি ঈশ্বরৰ সন্মুখত আৰু অধিকাৰৰ সন্মুখত প্ৰচাৰৰূপে আগুৱাই নিবলৈ প্ৰতিজ্ঞা আগবঢ়াব। কিয়া আপ স্থানীয় ধৰ্মদক্ষ তথা আপনে ধৰ্ম সমাজকে অধিকাৰী সে শ্ৰদ্ধা আৰু আজ্ঞা পালন কি প্ৰতিজ্ঞা কৰতে হয়? মই প্ৰতিজ্ঞা কৰতা হওঁ। এতিয়া আমি সমূহ স্বৰ্গত থকা সাধুসন্তসকললৈ প্ৰাৰ্থনা কৰোঁ, স্তুতি প্ৰাৰ্থনা, যাতে আমাৰ প্ৰাৰ্থিক স্বৰ্গৰ পৰা সকলো सर्वशक्तिमान पिता ईश्वर से प्रार्थना करें कि वह अपने इन दास माइकल लुगुन पर अपने वरदान बरसाए जिन्हें उसने पुरोहिताई के लिए चुन लिया है।
আপুগারে থাকো থিয় নহ মাত্র বিশপে থিয় হয়ে এক বিশেষ প্রার্থনা অর্পণ করব আর এই প্রার্থনার থাকত আমি সকলে আমেন বলি প্রার্থনা যোগ দিয়ে। হে প্রভু হমারে ঈশ্বর হম তুমসে প্রার্থনা করতে হ্যাঁ হমারি সুন। আপনে ইন দাস মাইকেল লগুন কো পবিত্র আত্মা কি আশিস আর পুরোহিতায় কা সামর্থ্য প্রদান কর জিনে হম তেরি দয়া দৃষ্টি পর ভরসা রখ কর পুরোহিত অভিষেক কে লিয়ে প্রস্তুত করতে হ্যাঁ ইন পর আপনে কৃপা দান নিরন্তর প্রসন্নে কি কৃপা কর हमारे प्रभु कृष्ण के द्वारा। आमीन। हम सब खड़े हो जाएंगे। इतिया बिशप एक विशेष समर्पण और प्रार्थना please come from the right side of this stage in two lines and then come down in the front part of this stage. ये बिखे गुरुत्वपूर्ण प्रार्थना हमें होकर निजर निजर स्थान थकिल पुरोहित प्रार्थिर भावे ঈশ্বরের ওচৰত বিশেষ প্ৰাৰ্থনা কৰো।
এতিয়া বিশপে বিশেষ সমর্পণের প্রার্থনা প্রার্থীর উপর করব আর এই প্রার্থনার লগে লগে এজন পুরোহিত হব। এই কারণে আহক আমি নিজ নিজ স্থানত থিয় হয়ে বহে এই প্রার্থীর কারণে আমি সকলে প্রার্থনা করো বিশপর হইতে। ই এক মহত্বপূর্ণ গুরুত্বপূর্ণ প্রার্থনা পুরোহিত হওয়ার। हे प्रभु परम पावन पिता सब शक्तिमान शाश्वत ईश्वर हमारी सहायता कर। तू मानव की प्रतिष्ठा का स्रोत और सब कृपा धर्म का प्रदाता है। तू सारी सृष्टि संभालता और विकसित करता है। तू अपने पुत्र क्रिस्त के सेवकों को पवित्र आत्मा के समर्थ्या से विभिन्न श्रेणियों में विभाजित कर एक याजकीय प्रजा का निर्माण करता है। पुराने विधान में पुण्य रीतियों के लिए अनेक परीक्षाएं उत्पन्न हुए। इस तरह तूने जनता के शासन और पवित्र कारण के लिए मूसा और हारून को अगुवाई का दायित्व सौंपा और इजरायली समाज के सहायक दूसरी श्रेणी अर्थात लेवी के पुत्रों को चुन लिया। मरुभूमि में तूने 70 समझदार व्यक्तियों को मूसा की शक्ति प्रदान की जिससे मूसा उनकी सहायता पाकर अधिक सुविधा से इजरायली जनता का शासन कर सके। तूने समस्त पुरोहित अधिकार हारून के पुत्रों को प्रदान किया। इस अधिकार से वे याजकिया नियम के अनुसार मंदिर में तेरी योग्य बलिदान चढ़ाते थे जो भवी कृपा दानों की सूचित करते थे। हे पावन पिता जब समय पूरा हो गया तूने अपने पुत्र को संसार में भेजा कि वह हम विश्वासियों और ख्रीष्ट के बीच मध्यस्थता बने। उन्होंने पवित्र आत्मा के द्वारा तुझे निर्दोष बलि के रूप में अपने को समर्पित किया और जिस प्रेरितों को उन्होंने सत्य में पूर्ण सिद्ध किया उन्हें अपने मुक्ति कार्य के भागी बनाया। इन प्रेरितों को तूने सहायकों को प्रदान किया जिन्होंने सारे जगत में तेरा सुसंदेश सुनाया तथा मुक्ति कार्य पूरा किया। हे प्रभु हम तुझसे सविनय प्रार्थना करते हैं हमें भी ऐसे सहयोगियों को प्रदान कर क्योंकि हम दुर्बल और निस्सहाय सेवकों को हमारे प्रेरित कार्य में इनकी नितांत आवश्यकता है। हे सर्वशक्तिमान पिता हम तुझसे प्रार्थना करते हैं आपने इन दास माइकल लुगुन को पुरोहित का पद प्रदान कर इनके हृदय में पवित्रता का आत्मा भर दे। उससे द्वितीय श्रेणी की पुरोहिताय का कार्य पर ग्रहण कर ये अपने साधचरण द्वारा दूसरों को नैतिक उन्नति के मार्ग पर ले चले। ये हमारी पुरोहिताय का ये ईमानदार सहयोगी बन जाए जिससे इनकी पीड़िताय तथा पवित्र आत्मा की कृपा द्वारा मनुष्यों के हृदयों में सुसमाचार फाले फूले और पृथ्वी के सीमांतों तक फैल जाए। ये हमारे साथ तेरे संस्करणों के विशेष प्रदाता बने। इस तरह तेरी प्रजा नव जन्म के बपतिस्मा द्वारा पुनर्जीवित हो जाए। यू क्रिस्त के बलिदान से पोषित होते रहे पापों की क्षमा प्राप्त करे और रोग व्यवस्था में संतोषना पावे। हे दयामय प्रभु या नया पुरोहित हमारे साथ अपने रेवत
और सारी दुनिया की मुक्ति के लिए प्रार्थना करते रहे। इस तरह सब राष्ट्र ख्रीस्त के प्रेम में एकत्र होकर तेरी एकमात्र प्रजा बन जाएंगे और स्वर्ग राज्य में अपने सिर तक पहुंच जाए। हम यह निवेदन करते हैं हमारे प्रभु और तेरे पुत्र यीशु ख्रीस्त के द्वारा, जो ईश्वर होकर तेरे तथा पवित्र आत्मा की एकता में युग युग जीते और राज्य करते हैं। आमीन। ये प्रार्थना लोगे लोगे अमर प्रार्थी डीकन माइकल लुगुन এতে সম্পূর্ণরূপে প্রফিট হয়ে যায়। আমি সকলে তার ভাবে শুভেচ্ছা জানাই, আশা করি দি শুভেচ্ছা জানাই, সকলকে পবিত্রলৈ অনুরোধ জানা হয়েছে। এতিয়া পিন্ধা হয়েছে, পরিধান করা হয়েছে, যাতে তেওঁ পুরোহিতর কাম কাজবোৰ আগুৱাই নিব পারিব। প্রিয় খ্রিস্ট ভক্ত সকল, এতিয়াৰ পৰা তেওঁ ডিকেন মাইকেল লুগুন নহয় কিন্তু ফাদার মাইকেল লুগুন। প্রিয় খ্রিস্ট ভক্ত সকল, এই নবপুরোহিতর বাবে আমি বিশেষভাবে প্রার্থনা করে থাকিম, যে ধরনের বিশপে তেখেতর উপদেশত আমাক সকলকে ধুনিয়াকৈ পুরোহিতর বাবে প্রার্থনা করার কামনা করেছে। সেই কারণে আহক এই নবপুরোহিত ফাদার মাইকেল লুগুন তেওঁ নিজকে সম্পূর্ণরূপে ঈশ্বর আর সমাজের সেবার বাবে নিজকে সমর্পণ করেছে, আর এই সমর্পণ যেন সফল হোক, এই সমর্পণ যেন ঈশ্বরের আগত আর রাইজর আগত সম্পূর্ণরূপে ঈশ্বরের ইচ্ছা পূর্ণ করব পারে হব। তেওঁর হাত এটা পবিত্র হাত হব, আর এইভাবে বিশপে তেওঁ কামনা করেছিল যে তেখেত এজন সুস্থকারী, আনক সুস্থ করা এক বিশেষ পুরোহিত হোক। তেওঁর হাতক এতিয়া পবিত্র তেলেরে বিশপে লেপন করিব। আমি সকলে নিজ নিজ স্থান থাকি তেওঁর বাবে প্রার্থনা করো। হোক जिन्हे पिता ईश्वर ने पवित्र आत्मा और सामर्थ्या से अभ्यंजित किया है, वही प्रभु ख्रीस्त आपको सुरक्षित रखे, जिससे आप ख्रिस्तीय प्रजा को पवित्र कर सके और ईश्वर को बलिदान चढ़ा सके। पवित्र आत्मा गीत गाबले अनुरोध कर। আমি সকলে এই পবিত্র আত্মা গীত করো, যাতে তেওঁর পবিত্র আত্মা Oh,
with Father Michael Lubuno, Christia Pratna, Pavitra Misa Boidan, Orpon Koribolo, Pan Patro, Ruti Ardaikaror, Teonato, Orpon Koribo. Pavita Prajaka Chava Grahan Kichi, जो ईश्वर को अर्पित किया जाएगा, जो धर्म क्रिया आप संपूर्ण करते हैं उससे समाज लीजिए, उसके अनुसार आचरण कीजिए और अपना जीवन क्रिस्ट के क्रूस के समरूप बना दीजिए। ए पान पात्र दाखर रोटी और पान पर लगे लगे তে সম্পূর্ণরূপে এজন পুরোহিতৰ কার্যকরণ কৰিবলৈ সাজু হল। এতিয়া বিশ্বপে আৰু সমূহ পুরোহিত বৃন্দা তেওঁ শান্তিৰ সুমন আগবঢ়াব। গায়ক দলক শান্তিৰ সুমনৰ গীত গাবলৈ অনুৰোধ জনোৱা হৈছে। Thank you.
भाई और बहनों प्रार्थना कीजिए कि सर्वशक्तिमान पिता ईश्वर मेरा और आप लोगों का बलिदान ग्रहण करें और हमारे तथा अपने समस्त कलीसिया के लाभ के लिए आपके हाथों से आशीर्वाद बनाने के लिए। हे ईश्वर, तू चाहता है कि पुरोहित पूजा पाठ और तेरी प्रजा की सेवा करे। इस बलिदान के प्रभाव से उनके सेवा कार्य तुझे पसंद आए और कलीसिया को सदा लाभ मिलता रहे। ऐसी कृपा कर हमारे प्रभु क्रिस्त के द्वारा। आमीन। प्रभु आप लोगों के साथ हो। प्रभु में मन लगाए। हम अपने प्रभु परमेश्वर को धन्यवाद दें। हे पूज्य पिता या परम चीत है, हमारा कर्तव्य तथा कल्याण है कि हम सदा और सर्वत्र अपने प्रभु क्रिस्त के द्वारा तुझे धन्यवाद दे। इन्होंने पतित माना पर त्रास रख कर कुमारी माता से जन्म लेने की कृपा की। इन्होंने क्रूस की यातना साकर हमें आनंद मृत्यु से विमुक्त किया तथा पुनर्जीवित होकर आनंद जीवन प्रदान किया है। इसलिए हम समस्त दूतगणों से मिलकर तेरी स्तुति करते हुए निरंतर एक स्वर से गाते हैं। Oh,
উপস্থিত খ্রিস্টভক্ত রাইজ, আমি পবিত্র মিশা বলিদানৰ এই খ্রিস্টয়াগৰ বিশেষ গুরুত্বপূর্ণ সময়ত আমি প্রবেশ করেছো। এতিয়া যি উচিত হয় কি তেরি সমস্ত সৃষ্টি তেরা গুণগান করে, কিয়ঙ্কি আপনে পুত্র হমারে প্রভু যীশু খ্রিস্ট কে দ্বারা অর পবিত্র আত্মা কি শক্তি সে তু সবি প্রাণিয়ং কো जीवन तथा पवित्रता प्रदान करता है। तो सर्वयो में अपनी प्रजा कतरा करता है कि दशाओं दिशाओं में दिन रात तुझे निर्मल बलि चढ़ाता रहे। जय हो पिता भाई अच्छो गालो। इसलिए हे पिता, हम तेरे दिन राजा तुझसे निवेदन करते हैं, हमारा गुहार पवित्र आत्मा की शक्ति से दर पर पवित्र कर कि आप तेरे पुत्र हमारे प्रभु यीशु कृष्ण का शरीर तथा रक्त बन जाए। उन्हीं की आज्ञा से हम युग कृष्ण का यह समारोह मना रहे हैं। जिस रात को यीशु मृत्यु के लिए सौंपे गए, उन्होंने रोटी ली, तुझे अन्य बात देते हुए तेरा स्तावन किया और रोटी तोड़कर उसे अपने शिष्यों को देते हुए प्रसन्न होकर तूने हमें अपना बना लिया है।
तेरे पुत्र के शरीर तथा रक्त से हमारा परिपोषण होता है। ऐसा वादे कि उनकी प्रजा आत्मा से परिपूर्ण होकर हम क्रिस में एक शरीर तथा एक मान हो जाए। वही पवित्र आत्मा हमको नित्य उपहार स्वरूप तुझे चढ़ाए और ईश्वर की माता धन्य कुमारी मरियम, धन्य संत जोसेफ, तेरे धन्य प्रेरित हो प्रतापी शहीदों संत जॉन बॉस्को, संत मदर टेरेसा, संत अल्फोंसो तथा सभी संतों के साथ हमें भी स्वर्गीय आनंद के सहभागी बनाए। हमें इनकी निरंतर प्रार्थनाओं का आतुर भरोसा है। हे प्रभु, तुझसे न बड़े विदन है कि हमारे पुनर्मिलन के या बोले समय संसार में शांति और कल्याण की विधि करे। अपने सेवक संत पिता फ्रांसिस, हमारे दरवाजे जोसेफ और अल्बर्ट, सभी दरवाजे आजकों याचकों तथा इस पृथ्वी पर समस्त यात्री कलीसियाओं को विश्वास तथा प्रेम में दृढ़ रखने की कृपा कर। हे पिता, तेरी सेवा में उपस्थित अपनी प्रजा की याचनाएं कृपा पूर्वक स्वीकार कर। दया और प्रेम से प्रेरित होकर तू अपने सभी पुत्र पुत्रियों को वे जहां कहीं भी हो अपने साथ एक बना ले। हे प्रभु, हमारे नेक भाई बहनों को अपने राज में प्रवेश पाने दे और उन सबों को भी जो तेरे सेवा करते हुए परलोक से जा चुके हैं, हम लोग भी वहीं पहुंचने की आशा करते हैं कि हम सब एक साथ श्री महिमा के दर्शन से अनंत काल तक तृप्त रहे हमारे प्रभु कृष्ण के द्वारा, जिनसे संसार को सभी सुख दान प्राप्त होते हैं। से प्रार्थना करें जैसे प्रभु यीशु ने हमें सिखाया है।